हम बनाएंगे ठेकुआ। ठेकुआ बनाने के लिए हमें आटा चाहिए और इसमें हम सौंफ डालेंगे, घी डालेंगे, घी या रिफाइंड भी डाल सकते हो आप। ये ड्राई फ्रूट इसको डालेंगे, नारियल, सौंफ हमने डाल दिया है। ये है चीनी, गर्म पानी में थोड़ा सा घोल के हम इससे सानेंगे आटे को, और इसको अच्छी तरह से हम पहले मिला लें। हम इसमें सब कुछ मिला चुके हैं। 2 चम्मच 2.5 चम्मच देसी घी मिलाए तो देखो मिल गया है। अब हम इसे गुनगुने चीनी वाले पानी से हम इसका डो बनाएंगे। ज़्यादा थोड़ा टाइट ही हम इसका डो बनाएंगे। ठेकुआ का डो तैयार हो चुका है हमारा।